दर्शक बंधु शुभ सकाळ मु स्वागत करछि bmcreation यूट्यूब चैनल को। तो आज हूँ 17 अक्टोबर 2023 मंगलवार। एवं आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर एक बड़ खबर सामना को आसी। बर्तमान जहाँ सूचना मिलूँ आसीपारे बात्या तेज। सूचना अनुसार आरब सागर घूर्णिबलय सृष्टि होवार संभावना रही। 20 तारिख बेलू यह लघुचाप परिणत होब। यह धीरे धीरे घनीभूत हो डीप डिप्रेशन परिणत होवार संभावना रही। तेबे जदि बात्यार परिणत है यार ना रहिबो तेज। सेथिपाई आपण माने वीडियो को शेष जाए देखंतु, जहाद्वारा आपण अंचल वर्षार परिमाण केउं भली भाबे हेबो आपण माने सठिक सूचना जानी परिबे। सेथिपाई वीडियो को लाइक करंतु, चैनल पाई जदि नुआ तेबे सब्सक्राइब करंतु, आउ पाखरे थिबा बेल आइकन को टच करी ऑल उपरे क्लिक करंतु, जहाद्वारा एभली लेटेस्ट पाणीपागर सठिक सूचना आपण माने हम चैनल माध्यम रे सर्वप्रथम पाई परिबे। तो चलंतु डेरी न करी खबर पर नजर पकाइबा। सूचना अनुसार आरब सागर दक्षिण पूर्व भाग में विष्णुबीय अंचल निकट में पाणीपाग परिस्थिति सृष्टि होती, जहाँकि खूब शीघ्र घूर्णिबलय सृष्टि करें। परवर्ती 72 घंटा मध्य यह समुद्र दक्षिण केन्द्रीय भाग को गति कर लघुचाप क्षेत्र में परिणत होवार संभावना रही। तेबे यह बात्या रूप नेब कि ना ताहा एबेठारु कही हेब नाही। 2 दिन एने स्थित स्पष्ट हेब बोली घरोई पाणीपाग एजेंसी सुलावेमेट कही। सेथिपाई आपण माने अलर्ट रहंतु एवं वर्तमान आपणक अंचल पाणीपागर प्रभाव केउं भाबरे अछि, अर्थात वर्षा हेउछि कि नाही, पाग किपरि अछि, डेफिनेटली हम वीडियो तले कमेंट करके जणाइबे। हां दर्शक बंधु, कमेंट कला बेले आपणक डिस्ट्रिक्ट लिखक बिल्कुल भी भूलिबेनी, जहा द्वारा आपणक डिस्ट्रिक्ट रो पाणीपागर सठिक सूचना आमे निश्चित भाव में जणाइबु। सेथिपाई आम सहित जड़ी होई रहंतु, चैनल को एबे ही सब्सक्राइब करंतु, कला परे बेल आइकन को टच करी ऑल उपरे क्लिक करंतु, जहा द्वारा जेबे भी जेकोसी लेटेस्ट सठिक सूचना आपण माने आम चैनल माध्यम रे सर्वप्रथम पाई परिबे। ब्यूरो रिपोर्ट bmcreation। Audio